इसको मारना है। चलो भैया इस गेम में आते हैं। ये इधर से आएगा, देखते हैं किधर से आ रहा है, पता नहीं। आप वीडियो के एंड तक बने रहे, लाइक सब्सक्राइब शेयर कमेंट करें। इधर भी नहीं है। ये लड़की बात लगी हुई है फ़ोन पे, ये पुलिस बात लगी हुई है फ़ोन पे। ये आ रहा है, इधर से आ रहा है, देखो ये मास्क लगाया हुआ है इसने। तो ये गोली एक मिस कर दी हमने, दूसरी गोली चली है, ये लगी किसके पेट पे लगी।